सत श्री अकाल जी सारिਆਂ ਨੂੰ ਬਖੋਰਾ ऑफिशियल कुकिंग चैनल ਤੇ ਤੁਹਾਡਾ बहुत-बहुत स्वागत है। ਅੱਜ ਦੀ ਰੈਸਪੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਅੱਜ ਰੈਸਪੀ ਨਹੀਂ ਬਣਾ ਰਹੇ, ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਕਾੜਾ ਬਣਾ ਕੇ ਦਿਖਾਵਾਂਗੇ। ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਹੁਣ ਸਰਦੀਆਂ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, ਸਰਦੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ ਨਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਲਾਭਦਾਇਕ ਹੈਗਾ ਆਪਣੀ ਸਿਹਤ ਦੇ ਲਈ। ਜਿਵੇਂ ਸਰਦੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖਾਂਸੀ ਜ਼ੁਕਾਮ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਛਿੱਕਾਂ ਲੱਗ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਗਲਾ ਖਰਾਬ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਉਹਦੇ ਲਈ ਇਹ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਧੀਆ ਹੈਗਾ, ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਅਸਰਦਾਰ ਆ। जिमें ये ਆਪਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਉਣੇ ਇਹ ਆਪਾਂ ਕੀ ਕੁਛ ਪਾ ਕੇ ਬਣਾਵਾਂਗੇ ਕਾੜਾ। ਤੇ ਇਹ ਮੈਂ ਲਏ ਨੇ 4-5 ਬਦਾਮ, ਇਹ 4-5 मैं ਕਾਲੀਆਂ ਮਿਰਚਾਂ ਲਈਆਂ ਨੇ, 2 ਇਲਾਇਚੀਆਂ ਲਈਆਂ ਨੇ ਛੋਟੀਆਂ, ਇਹ ਇੰਨਾ ਕੁ ਪੀਸ मैं ਸੁੰਡ ਦਾ ਲਿਆ। ਤੇ ਇਹ ਹਲਦੀ ਲਈ ਆ, ਹਲਦੀ ਆਪਾਂ ਨੇ ਇੰਨੀ ਸਾਰੀ नहीं ਪਾਉਣੀ, ਆਪਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਵਾਂਗੇ ਕਿੰਨੀ ਕੁ ਪਾਉਣੀ ਹੈ। ਆਪਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਘਰ ਦੀ ਹਲਦੀ ਲਈ ਆ, ਪਿਓਰ ਬਿਲकुल शुद्ध हल्दी है ये। तो ये घी लिया मैं, घी भी आप सारा नहीं पाते, अपन जेड़ा जिन्ना क पाना वो तुहानूं दिखावांगे। तो ये लिया मैं शक्कर 2 चमच, तो यह 1 चमच लिया बेसन, 1 गिलास दुध लिया। सब तो पहले आप गैस ऑन करके ये रख लेने फ्राई पैन गैस के उपर। हुण आपां इहदे विच घी पावांगे, ये आपां ने सारा नहीं पाउणा हैगा, इन्ना क पावांगे। ये अपन ने है ना बिल्कुल घट सेक ते बनाना है, ज़्यादा सेक नहीं करना है, थोड़े थोड़े सेक तक बनाना है सारा। अपन ने ये जो काड़ा बना के तैयार करना। हुण आपां इहदे विच बादाम पा देने हैं, बादाम नूं आपां थोड़े जे रोस्ट कर लांगे घी दे विच। बादाम देखो अपने फुल गए, बस आप ज़्यादा नहीं इन्हों ब्राउन करना, थोड़ा जिहा रोस्ट करना। हुण आपां इन्हां नूं कढ लैणे कौली च, थोड़ा इहनूं ठंडा करके फिर इहदे विच बेसन पावांगे। ला हुण आपां इहदे विच बेसन पा दिंदे आंगे। ते आपां ने सेक बिल्कुल घट रखना, ते इहनूं हिलाउंदे रहांगे। घट सेक ते आपां ने बेसन नूं पकाउणा है। थोड़ा आप हल्का जा ब्राउन जा कर लाँगे बेसन, हिलाते रहेंगे, नीचे नहीं लगन देना बिल्कुल भी। बेसन अपना देखो थोड़ा हल्का ब्राउन जा हो गया। हुण आपां इहदे विच पा देंगे दुध, 1 गिलास से आपां ने दुध लिया। इनू हिलावांगे, सेक आपां ने घट ही रखना बिल्कुल। ये आपां है ना घट सेक ते हौली हौली बनी जाऊगा, ये हुण नीचे नहीं लगता बिल्कुल भी। हुण आपां इधर आ जाने ते ये आपां जिहड़े बादाम लए ने इन्हां नूं कुट लांगे कुंडी दे विच। ते मिर्च इलायचियां, मिर्चां कालियां इलायची ते ये सुंड, इन्हां नूं आपां कुट लांगे कुंडी दे विच। ते ये आपां ने तीनों चीज़ों का देखो इस तरह पाउडर बना लिया। सुंड, कालियां मिर्चां ते 2 इलायचियां लईआं सी जिहड़ियां, ओह आपां ने इन्हां दा इकट्ठी है ना कुंडी दे विच पाउडर बना लिया। हुण आपां इह पा देना इहदे विच, इहनूं आपां हिलाउंदे रहांगे चमच नाल। घट सेक ते हौली हौली बनाना है अपन ने, बिल्कुल घट सेक ते। हुण आपां इहदे विच ये शक्कर पा देनी, शक्कर ये आपां सारी पावांगे क्योंकि ये 2 चमचे ही लए ने आपां ने शक्कर दे, ज़्यादा नहीं हैगी, इन्नी इहदे विच ये पै जूगी। ते एक आपां हुण इहदे विच पावांगे हल्दी। हल्दी जिहड़ी आपां ने लई सी ये ज़्यादा, ते आपां ने इन्नी क पाउणी है बस हल्दी।
हल्दी अपने कोशिश करिए आप है ना, जेकर भी प्योर घर की हल्दी मिले तो घर की ही पावांगे, पाईए आप ये। तो क्योंकि जी आप लैने आगे पैकट वाली या कोई वो है ना थोड़ी बहुत मिलावट तो जरूर होंगी है मिलावट, तो जी अपने घर की पीसी हुई होंगी है वो वधिया होंगी है हल्दी बिना मिलावट तो। ये नुस्खा ना बहुत ज़्यादा वधिया है, जिमें कि आप है ना बाहर दी दवाइयाँ एलोपैथी दवाइयाँ खाने आगे तो लैनियाँ भी बहुत औखियाँ ने वो, तो आपू ठीक भी नहीं करदियाँ हैगियां। वैसे भी है ना जे आप जुकाम दे विच दवाई लै लैने एकदम रुक जाता, वो भी आपू नुकसान करता। तो ये जोड़े देसी नुस्खे ने ये वधिया रहिंदे ने, तो ना तो ये जल्दी भी एवें अंदर नहीं रोकते है, जो जुकाम हो जाए तो हौली हौली ठीक करता है। तो आप इनू 4-5 दिन लगातार लईए, शाम को सौण वेले बहुत ज़्यादा वधिया है। तो नाले लैना भी सौखा बहुत ज़्यादा, जिहड़ियां अपने ये पाया है ना समान तुहानूं दिखाया सारा, इन्हां सारियां चीज़ों का अपना अपना महत्व है, बहुत ज़्यादा असरदार ने ये। जो खांसी जुकाम सिर दर्द सर्दी दे विच जिवें रहिंदा ज़्यादातर गला खराब हो जाता, उहदे लई ये बहुत वधिया। इनू लगणगे हजे 5-4 मिनट, क्योंकि आप बिल्कुल घट सेक ते बना रहे हैं। तो हुण आपां इहदे विच एक अपने बादाम रह गए वो पाने ने, तो बादाम भी आपां कुट लैने आंगे इहदे विच कुंडी च। लो बादाम भी आपां ने कुट ले भी पा देने आंगे विच। हुण इहनूं आपां बस हिलाउंदे रहांगे, जदों थोड़ा गाढ़ा हो गया पक गया अपना ये काढ़ा बिल्कुल, फिर आपां इहनूं कड्डांगे गिलास च ठंडा होने लई। देखो ये आपां है ना घट सेक ते इस तरह हिलाउंदे रहना, बस ये थोड़ा जिहा टाइम होर लगूगा। वैसे ही अपना बन चुके हैं, इनू 7-8 मिनट हो गए। बिल्कुल थोड़े थोड़े सेक ते बनाउणा ये आपां ने इस तरह, बस ज़्यादा आपां गैस नूं फुल करके नहीं बनाउणा, थोड़े थोड़े सेक ते ही बनूगा ये अपना काढ़ा। बस ये बन ही चुके है, आपां इनू 1 मिनट लई होर सेक लगवा लैने। बस हुण आपां गैस कर दिंदे आगे बंद। ये अपना बन चुकिया, देखो थोड़ा थोड़ा गाढ़ा भी हो गया, इस तरह का बन गया ये। हुण आपां गैस बंद कर दिंदे आं, इनू आपां थोड़ा जिहा हिलावांगे, थोड़ी जी भाप जी कड्डांगे बस, फिर आपां इनू गिलास दे विच कढ लांगे। इनू कोई पुनना वगैरह नहीं हैगा, पुन के तो फिर ये जिहड़ा भी आपां ने कुछ पाया गा वो ये रहना नहीं हैगा, तो वो सारा कुछ आपां ने विच ही पीना, क्योंकि अपने बरीक पीस के ही पाया सारा कुछ। तो कोई भी मोटी इस तरह की अपन चीज़ नहीं पाई जी एवें पीते पीने वेले थोड़ा जिहा अपन औखा लगता नहीं तो बिल्कुल सौखा है पीना। लो हुण आपां इहनूं गिलास दे विच कढ देंगे। लो जी अपने गिलास के विच कढ़ लिया हुण, तो देखो इस तरह का बन गया, बहुत ज़्यादा टेस्टी है ये। पीना कोई औखा नहीं हैगा, है ना, बच्चे भी इनू पी सकते हैं। जिमें कि ये अपने वड्डियां दे लई बनाया 1 गिलास, बच्चों को अपने देना जी फिर यदा गिलास का चौथा हिस्सा दे दो, कोई नुकसान नहीं हैगा। ये बहुत वधिया। लो आप उपर होर बादाम पा देने आगे, ये अपने थोड़ा जिहा रख लिया सी। लो जी ये अपना काढ़ा हो गया बन के बिल्कुल रेडी। इस तरह है ना आप जिमें अपन सर्दी दे विच खांसी जुकाम हो जाता, आप इस तरह बना के पी सकते हैं। 4-5 दिन पियो, बहुत ज़्यादा वधिया असरदार है, अपन बिल्कुल ठीक कर दूगा, कोई दवाई वगैरह लैण की लोड़ नहीं। नाले तो इस तरह बना के तुसीं पी सकते हो। जेकर तुहानूं मेरी ये है ना
ਨੁਸਖਾ ਵਧੀਆ ਲੱਗਿਆ ਤਾਂ ਪਲੀਜ਼ ਲਾਈਕ ਤੇ ਸ਼ੇਅਰ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰ ਦਿਓ ਤੇ ਕਮੈਂਟ ਕਰਕੇ ਵੀ ਦੱਸਿਓ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਜੇਕਰ ਹੋਵੇ ਪ੍ਰੋਬਲਮ, ਸਰਦੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੈਸੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਹੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੈ ਨਾ, ਖਾਂਸੀ ਜ਼ੁਕਾਮ ਦੇ ਛਿੱਕਾਂ ਲੱਗ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇਗੀਆਂ, ਤਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਦੇਖਿਓ ਟਰਾਈ ਕਰਕੇ ਬਣਾ ਕੇ ਪੀ ਕੇ। ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਅਸਰਦਾਰ ਨੁਸਖਾ ਇਹ। ਚਲੋ ਆਪਾਂ ਮਿਲਦੇ ਹਾਂ ਅੱਗੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ।